الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأتقياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. اعلان کے مطابق یہ پروگرام صبح 8:30 سے 1:30 تک چلنا تھا وہ 1:30 ختم ہو جانا چاہیے تھا لیکن کچھ تو آپ حضرات نے پہنچنے میں تاخیر کی, لوگ پہنچ نہیں پاتے ہیں, دیر سے شروع ہوتا ہے دیر سے ختم ہوتا ہے, ہم مسلمانوں کی یہ سب سے بڑی کمزوری ہے. دو اہم شخصیتوں نے اور ہمارے بزرگ علماء کرام نے آپ کے سامنے انتہائی ضروری موضوع کے اوپر گفتگو کی ہے اور اس سے آپ کو مدرسے کی اہمیت و ضرورت کا پتہ چلا ہے. میرا خیال جو ہوتا ہے بر وقت کہہ دینے کا معمول ہے کہ بعض باتیں ایسی ہیں جو عوام الناس کی سمجھ کی نہیں ہیں اور عوام الناس اس کو سمجھ نہیں پائیں گے تو غلط فہمیوں میں مبتلا ہوں گے. دیوبند کے ہر پیر میں اللہ کا کیا مطلب لیا جائے گا عوام الناس میں, اور اس طریقے سے وحدت الوجود اور حلول کے عقیدے لوگوں کے ذہن میں آ جائیں گے. تو یہ اہل علم تو اس کی حقیقت کو سمجھتے ہیں, بیچارے عوام پھر وہ بھی ایسے شہر کے عوام جن کے عقائد میں ابھی کافی اصلاح کی ضرورت ہے اور مختلف قسم کے خیالات اور مشرکانہ باتیں اور بدشگونیاں یہاں کے عام مسلمانوں میں دکن کے ابھی بہت باقی ہیں. اس لیے ایسی چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بدگمان کرنے کا یا غلط فہمی میں مبتلا ہونے کا سبب بن جاتی ہیں. کسی بزرگ نے حضرت مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا میلوی شارم میں اعتکاف تھا, ایک عالم دین سفر کر کے آ رہے تھے تو راستے میں ان کو بس میں نیند لگ گئی اور خواب میں انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کی تو ان کو بھی وہیں جاتے ہوئے وشارم جاتے ہوئے دیکھا. یہ خواب خوشخبری تھی, بشارت تھا سب, لیکن جب یہ کسی عام آدمی کو معلوم ہو گیا تو ایک صاحب نے جمعے کے خطبے میں باقاعدہ بیان کر کے عالم دین نے یہ بتایا کہ ان لوگوں کی گستاخی یہاں تک پہنچ گئی ہے. تو سمجھنے کی بات ہے کہ عوام الناس کا فہم نہیں ہے تو بعض چیزیں مجھے خلجان ہوتا ہے اس کے اندر, اس سے لوگ کیا سمجھیں گے اور ان کے عقیدوں میں کوئی خرابی تو نہ پیدا ہو جائے, اور بعض چیزیں جس کی خود ہم اصلاح کرتے ہیں وہ ان کے ذہنوں میں نہ آ جائے, اس لیے اس کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے. باتیں ہمارے اکابر کی ہیں, علماء کی ہیں, اچھی ہیں, بعض اشعار نعت کے بھی ایسے ہیں جس کا مفہوم غلط نکل جاتا ہے, عوام نہیں سمجھتی, علماء سمجھ سکتے ہیں فرق کو. حضرت قاری طیب صاحب رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے, ایک موقع پہ فرمایا تھا کہ شاعری نام ہی مبالغے کا ہے. تو اس میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو ہمیں مجمع کو ملحوظ رکھنا چاہیے, علاقے کی کمزوریوں کو ملحوظ رکھنا چاہیے کہ اس علاقے میں بہت کمزوریاں ہیں عقیدے کے اعتبار سے ہمارے دکن کے علاقے کے اندر. خیر یہ ایک بات تھی مدرسے کے حوالے سے, بس آپ کے سامنے میں مختصر بات کروں گا تاکہ اعلان سے 10-15 منٹ سے زیادہ کا اضافہ نہ ہو. تو وہ یہ ہے کہ اس وقت میں ہندوستان میں ہو یا کہیں بھی پورے عالم کے اندر ہر سمجھدار صاحب علم اس بات کو سمجھتا ہے کہ قومی انقلاب کا سب سے مؤثر ذریعہ مدرسہ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہندوستان میں جد و جہد آزادی میں
जो जमात शरीक नहीं थी और जो बजाए मुल्क को आज़ाद कराने के मुल्क के काबिजीन और गासिबीन का साथ दे रही थी, इस जमात की बाज़ हरकतों से आज़ाद हिंदुस्तान के बन जाने के बाद लोगों को नफ़रत हो गई थी और सब यहाँ के तमाम तबक़ात किसी मज़हब के हों उनको इस जमात से आरएसएस से नफ़रत हो गई थी और इसकी वजह से वो पीटे जा रहे थे, मारे जा रहे थे। उन लोगों ने हिकमत आमली से अपने आप को तहलील कर लिया और फिर नागपुर में अपने एक उनके सीनियर लीडर ने अपने साथियों को जोड़कर महदूद तरीके पर मख्फी राजदाराना अंदाज में अपने घर में बुला करके इस बात के बारे में मशवरा किया कि क्या हमें ख़त्म हो जाना चाहिए या हमको ज़िंदा रहना चाहिए, हमारी तहरीक को ख़त्म हो जाना चाहिए या हमारी तहरीक को ज़िंदा रहना चाहिए। जब इस पर उन्होंने मशवरा किया अपने सीनियर साथियों से तो सब ने कहा कि तहरीक ख़त्म नहीं होना चाहिए, तहरीक ज़िंदा रहना चाहिए। तो तहरीक जिंदा रहने के लिए मुल्क का माहौल साथ नहीं दे रहा है, लिहाजा तहरीक को हम लेकर मुल्क में जिंदा नहीं रह सकते, टाइटल के साथ नहीं रह सकते, हम अपने उनवान के साथ तरक्की नहीं कर सकते, तो अब क्या करें। तो उन्होंने ये जब बात तय की बिल इत्तेफाक कि हमें मदारिस कायम करने चाहिए और कौम के बच्चों को पढ़ाया जाए, जो लोग आज हमको मार रहे हैं, जो लोग आज हमको मिटाना चाह रहे हैं, जो लोग आज हमारा नाम नहीं सुनना चाह रहे हैं, उन्हीं के घर के बच्चों को हम अपनी तहरीक के हीरो बनाएंगे। इसके लिए उन्होंने एक मशवरा किया। इस मशवरे मुल्क में हमारे सामने एक ऐसा तजर्बा है जिसे कोई जानने वाला झुटला नहीं सकता। आज इस कदर मजबूत और ताकतवर तंजीम बनी हुई है कि जितने चाहे लॉयर्स मौजूद हैं, जितने चाहे डॉक्टर्स मौजूद हैं उनके नजरिए के, जितने चाहे जजेस बनाए जा सकते हैं, जितने चाहे कमिश्नर बनाए जा सकते हैं, मुल्क के हर की पोस्ट के लिए उनके झोली में काबिल तरीन आदमी मौजूद है और इन काबिल तरीन लोगों को लेकर, लायक तरीन लोगों को लेकर के जो मजबूत उन्होंने घेरा बनाया है, इस घेरे में सब मचल रहे हैं, निकल नहीं पा रहे हैं। ये होती है सब्र की कामयाबी और ये होती है दूरंदेशी की कामयाबी और ये होती है सबात और इस्तेकामत का नतीजा जो आज एक कौम ने करके दिखाया है और हमारे सामने मौजूद है। इस्लाम में भी इसकी बहुत नज़ीरें मौजूद हैं, उनकी तफसील में जाने का मौका नहीं। हम इस मुल्क में हैं, इस मुल्क में ये सोचा गया है, NEP जो लाया गया है जिसे बाज रियासतें कबूल कर चुकी हैं। अभी मैं आंध्र के दौरे से आया, आंध्र में बाकायदा तौर पर वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने NEP को एक्सेप्ट कर लिया है और ये निज़ाम मदारिस में गुज़िश्ता तालीमी साल में, इसी तालीमी साल में दाखिल कर दिया गया है। एक प्रोफेसर साहब मुझे बता रहे थे कि वो एक यूनिवर्सिटी में, अनंतपुर की यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हैं, उन्होंने बताया कि यहाँ शोबे उर्दू को ख़त्म कर दिया गया है। शोबे उर्दू जो वहाँ शुरू से चल रहा था उसे इसी साल बंद कर दिया गया है और चांसलर ने वजह यह बताई है कि NEP में उर्दू लैंग्वेज का जिक्र नहीं है, इस वजह से अब यूनिवर्सिटी में ये नहीं चल सकता। इस तरीके से एक एक चीज सामने आती जा रही है और जहां जहां ये निजाम तालीम लाया गया है ये वही निजाम तालीम है जो 80 बरस तक तजर्बा करके एक पूरी कौम बदली गई है, एक पूरी नस्ल बदली गई है। अब मुस्लिम नस्ल को बदलने के वास्ते, अकलियतों के बच्चों को बदलने के वास्ते, दीगर मजाहिब के बच्चों को बदलने के वास्ते ये निजाम पूरे मुल्क में रफ्ता रफ्ता आएगा, नाफिस होगा। अभी यहां पर नहीं मौजूद है आपकी रियासत के अंदर, आ गया था लेकिन फिलहाल नहीं मौजूद है। तो आपकी रियासत में बकरी की माँ कब तक खैर मनाएगी? ये नहीं है कि अभी नहीं है तो नहीं आएगा निज़ाम, ये निज़ाम पूरे मुल्क के लिए बना हुआ है और इस पूरे मुल्क के लिए बने हुए निज़ाम को वक्तन कभी ना कभी पूरे मुल्क में नाफिज होना है, रियासतों को भी लेना ही पड़ेगा। और उसके लिए जो एजुकेशनल बजट है वो बजट रोक कर रियासतों को मजबूर किया जाएगा कि वो इसे एक्सेप्ट करें, नाफिज करें। अब अगर हमारी रियासत में ये निज़ाम आता है तो रियासत के मुसलमानों को सोचना चाहिए कि एक पूरी नस्ल के जहन को, नजरिए को, फिक्र को, अकीदे को बदलने वाला सिस्टम है ये,
एक टीचर मुझे मिले अनंतपुर में, वहाँ आंध्रा में, तो उन्होंने बताया कि अभी अभी दुवम जमात के बच्चे जो ड्राइंग होता है जिसमें कलर भरना होता है, ये सब काम बच्चों को होता है, तो दूसरी जमात के बच्चों को गणेश की मूर्ति में कलर भरने का निसाब उनको दिया गया है। इस तरीके से सब यही सारा निज़ाम है, निसाब है। अब हमें सेकुलर एजुकेशन मिलना मुश्किल है। अब जो एजुकेशन आया है ये भारतीय कल्चर के नाम पर हिंदू मजहब की नुमाइंदगी करने वाला निजाम तालीम है। इसको उन्होंने कानून से टकराने से बचने के वास्ते ये कहा है कि ये कोई धर्म नहीं है, किसी धर्म की तालीम नहीं है, ये निसाब भारत के कल्चर की नुमाइंदगी करता है, आप भारतीय हैं तो आपको कबूल करना पड़ेगा, और अगर आप नहीं कबूल करते तो कहना पड़ेगा कि हमें भारत से ताल्लुक नहीं है, हम भारत के नहीं है, ये कहना पड़ेगा आपको। ये मजबूरी पर लाकर आपको खड़ा किया गया है। ऐसे वक्त में अगर मदरसे, दीनी मदरसे और दीनी मकातिब का सिलसिला कायम नहीं होगा तो आप इस चैलेंज का मुकाबला नहीं कर सकेंगे और अपनी औलाद को बहकने के लिए छोड़ देने पर मजबूर हो जाएंगे, इस वास्ते कि पढ़ाना भी कंपलसरी होगा। 30 बरस पहले हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि आप लोग अपने बच्चों को स्कूल मत भेजो, जाहिल रख लो लेकिन मत पढ़ाओ, जहां वंदे मातरम कंपलसरी किया गया था उत्तर प्रदेश में। हजरत ने यह बयान दिया था, नहीं पढ़ाएं मुसलमान अपने बच्चों को, जाहिल रख ले मगर शिर्क से अपने बच्चों को बचाएं, तौहीद की हिफाजत करें। लेकिन इस वक्त में जो निजाम आया है इसमें नहीं पढ़ाने का भी ऐलान हम नहीं कर सकते, इसलिए कि बच्चों को स्कूल नहीं भेजने की बात खुद कानूनन जुर्म बना दी गई है। NEP के तहत में अगर कोई अपने 4 साल बच्चे को स्कूल नहीं भेजता है तो चिल्ड्रन राइट्स वालों को भेजकर उसे करार वाकई सजा दी जाएगी। इस वजह से भेजना भी पड़ेगा और जो पढ़ाया जा रहा है वही पढ़ाना भी पड़ेगा। अब अपने पास रास्ता सिर्फ रह गया है मदारिस व मकातिब के तहफ्फुज का, कि अगर हम अपने बच्चों को बकदर जरूरत अकीदा नहीं पढ़ाएंगे, अगर हम अपने बच्चों को सही तालीम और तरबियत नहीं देंगे। हजरत मौलाना ने तालीम और तरबियत को तमाम रोगों, बीमारियों और मसायब और मसाइल की वाहिद बुनियाद बताया, तफसील से तकरीर आपके सामने आई कि अगर हम ये नहीं सिखाएंगे, बच्चे को हम मुसलमान नहीं बनाएंगे, तो मुल्क इस बात का, वजारत तालीम इस बात का तहैया की हुई है कि आप मुसलमान बाकी रखें ना रखें, वो उसको मुशरिक बनाने के लिए अपना जोर लगा रहे हैं, तरतीब बना चुके हैं। 30 बरस तक ये सिस्टम बदलने वाला नहीं है। इस वजह से आपको गौर करना है कि हम मुतबादिल क्या करें, ये तो चलेगा ही चलेगा और इसे नाफिज होना ही है। मैं पहले भी गुलबर्गा की सरजमीन पर बार बार आपके सामने ये बात रख चुका हूं कि ठोस और बुनियादी कामों की तरफ तवज्जो दीजिए। अब तो सूरत हाल ये देख रहा हूं कि कल हमने, मुझे किसी ने एक मुशायरे में आने के लिए कहा कि थोड़ी देर के लिए आइए, मैंने कहा कि दिल झुलसा हुआ है फिलिस्तीन के झुलसने की वजह से, गज़ा के झुलसने की वजह से, मुशायरे क्या करें भाई, रोने को जी चाहता है, रोने का वक्त दो हमें, अल्लाह के सामने रोए, कौम के लिए, मुल्क के लिए, मिल्लत के लिए, पूरे आलम के मुसलमानों के लिए। मेरे दोस्तों इस वक्त बेकार कामों में हमारा टाइम जाया हो रहा है, लोग तरह तरह के मंसूबे, किस्म किस्म के प्रोग्राम, आपकी शादियां, आपके शादी खाने, अल्लाह रहम फरमाए, जितना अहमक मुसलमान नजर आ रहा है इतना कोई कौम नहीं दिखाई दे रही। ये क्या शादियां हो रही हैं, रोजाना रातों में देख लो, यही आपकी सड़क है, पूरी रिंग रोड के ऊपर बीसियों शादी खाने मुसलमानों की हिमाकत का सबूत दे रहे हैं। कितना पैसा खर्च हो रहा, कितने फैशन हो रहे हैं, लॉकडाउन से पहले जो रसूमात खत्म हो गई थी शादियों की, लॉकडाउन के बाद फिर से शुरू हो गई, यानी अल्लाह ने झिझोड़ा था तो संभलने के बजाय बिगड़ गए हैं हम लोग, और गफलत हमारे ऊपर तारी हो गई है। मैयूस सुन्ना हजरत मौलाना शाह अब्राउल हक रहिमहुल्लाह पहली दफे हैदराबाद तशरीफ लाए थे, वापस जाते हुए हैदराबाद स्टेशन पे फरमाया कि इस इलाके के मुसलमानों में मैंने फिक्र की कमी देखी।
रखी है। ये एक ऐसी तशखीस है कि हम 50 बरस से वो फिक्र की कमी हमारी मिल्लत हमारे जुनूब के मुसलमानों के अंदर देख रहे हैं। फिक्र नाम की चीज नहीं है कि जिससे हमें अपनी आखिरत की फिक्र हो, अपनी मौत की फिक्र हो, अपने बच्चों की फिक्र हो, अपनी नस्ल की फिक्र हो, अपने कारोबार की फिक्र हो, अपने दुनिया के निजाम की फिक्र हो। अपनी दुनिया भी कोई दुरुस्त नहीं है, हम कोई दुनिया में भी समझदारी का सबूत नहीं दे रहे हैं। इसलिए हमारे नौजवानों की अक्सरियत बेरोजगार है, हम कमा नहीं रहे हैं, हम परेशान हैं, परेशान करने वाले परेशान कर रहे हैं, उससे ज्यादा हम खुद परेशान हैं। इस वास्ते के बेकार जिंदगी गुजर रही है, बेकार जिंदगी गुजर रही है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, चूंकि हम इसी इलाके में घूमते फिरते हालात देखते हैं, अपने इलाकों के, अपने शहरों के, अपने कस्बों के, अपने देहातों के, तो दिल खुलता है कि अगर मिल्लत इसी तरह गाफिल रहेगी, बेफिक्र रहेगी, अपने मकासिद को नहीं समझेगी, अपने आप को संभालने सुधारने के जराए और असबाब जो उलमा बयान कर रहे उसको नहीं लेगी और नहीं नाफिस करेगी, तो मेरे दोस्तों जो मुसीबत भी हम पर आए कम है, और जो मुसीबत भी आए शिकवे का हक हमें नहीं है कि यह अपने हाथों की कमाई है, अपने हाथों की कमाई है, खुद करदारा इलाज नहीं। इस वास्ते बदलिए, अपने को बदलिए, अपने नौजवानों को बदलिए, अपनी बच्चियों को बदलिए, अपने बच्चों की तालीम का इंतजाम कीजिए। जब तक आप इस्लामी तरबियत अपने घरों में नहीं शुरू करेंगे, जब तक ये बच्चे जो हमारे घरों में पैदा हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, खेल कूद रहे हैं हमारे साए में, इन बच्चों की माँ को भी इस्लाम नहीं मालूम, इन बच्चों के बाप को भी इस्लाम की हकीकत नहीं मालूम, अकायद इस्लामिया नहीं मालूम, तौहीद नहीं मालूम, रिसाल नहीं मालूम, क्या मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों अजीजों नौजवानों, बड़े बड़े उलमा की मौजूदगी में अगरचे के मैं सख्त बात कर रहा हूं और गुस्ताखी कर रहा हूं, लेकिन जो देख रहा हूं उसकी रोशनी में कह रहा हूं, अभी तक गुलबर्गा के मुसलमान अपने बच्चों की ईमान की हिफाजत की तदबीर करने में नाकाम है। क्या कर रहे हैं आप तदबीर? आपके मालदार क्या कर रहे हैं? आपके तालीम याफ्ता लोग क्या कर रहे हैं? आपके पास और हम मुझे माफ कीजिए, मैं भी अब उसमें शामिल हूं, उलमा क्या कर रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं? हमारी फिक्रें जो हैं वो महदूद हैं, बहुत हद तक रस्मी हैं। हकीकत में मैदानी काम की जरूरत है, मकातिब का जाल फैलाने की जरूरत है। कितने बरस से बात कही जा रही है, लेकिन अभी तक मकातिब का जाल हमने नहीं बिछाया है अपनी बस्तियों में। अभी लाखों मुस्लिम बच्चे हैं जिनको कुरान पढ़ने के लिए मकतब नहीं भेजा जा रहा, लाखों मुस्लिम बच्चे हैं जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता, उनकी माओ को कुरान पढ़ना नहीं आता। जिसको कुरान भी नहीं पढ़ना आता है वो ईमान की हिफाजत कैसे करेगा? ईमान की हिफाजत आसान काम नहीं। इसलिए दोस्तों इस मदरसे के क़याम को हम एक फाले नेक समझते हैं कि मदरसा जहां कायम हो उस मदरसे के अतराफ अपने आप में मकातिब कायम हो। अब बड़ी बड़ी इमारतों की जरूरत नहीं है, अब मकातिब पर पैसा खर्च करने की जरूरत है। सच फरमाया था मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहिमहुल्लाह ने, और आज से बहुत बरस पहले, कि मुल्क के हालात बदल रहे हैं और आइंदा बहुत खौफनाक हालात मुल्क में आने वाले हैं, और ऐसे लोगों का तसल्लुत होने वाला है जो मुसलमान और इस्लाम को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। इसलिए मैं मकातिब कायम करने की वकालत कर रहा हूं। यहां तक फरमाया जाती घर बेच के मकतबों को कायम करना पड़े तो अपनी प्रॉपर्टीज बेच दो मकातिब कायम करने के लिए, और किराए के घर में रहने को गवारा कर लो। यहां तक फरमा गए हैं हमारे नजर रखने वाले उलमा और अकाबिर, जिनको हमने मुफक्किर कह के याद किया, लेकिन उसकी फिक्र से हमें कोई लेना देना नहीं है, और उनकी पेशगी बताई हुई बातों पर आज तक हमने अमल नहीं किया। आज से तकरीबन 30-35 बरस पहले ओएस जमाना हजरत मौलाना कारी सिद्दीक अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हैदराबाद में फरमाया था, गली गली मकतब कायम करो, मस्जिद मस्जिद मकतब कायम
करो। मुसलमानों समझ लो, अगर ये बात नहीं समझोगे तो पछताओगे। लेकिन उसको भी नहीं माना, हम हर एक को बस अपना नाम रोशन करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अपने अकाबिर की रहनुमाइयों से फायदा नहीं उठा रहे, उसे अमल में नहीं ला रहे, उसे नाफिज नहीं कर रहे जिंदगी में, तो कैसे काम चलेगा। जितने हाफिज यहां बैठे हैं, जितने मुअज्जिन हैं, जितने इमाम हैं, जितने खतीब हैं, जितने आलिम हैं, उन सबसे अदबन गुजारिश है, कौम बेफिक्र है तो है, उनके अंदर भी फिक्र की रूह फूंकने के लिए आपको मुतफक्किर हो जाना पड़ेगा। आप नहीं जमेंगे, नहीं खड़ेंगे, कौम ऐसे ही बेफिक्र रहेगी। इनके अंदर फिक्र पैदा करें। मालदारों का माल बेकार जाया हो रहा है, मकातिब पे सर्फ कीजिए, मकातिब कायम कीजिए और मुअस्सिर मकातिब कायम कीजिए। मकतब में पढ़ने के बाद बच्चे का ईमान इतना मजबूत हो जाए, तौहीद रिसालत और आखिरत का अकीदा, कि दुनिया की कोई ताकत उसको बदल ना सके और वो बच्चा बहक ना सके। इतनी मेहनत हो जानी है और वो मकतब में होनी है, उसके लिए बहुत ज्यादा खर्चा नहीं है, उसके लिए बहुत ज्यादा मेहनत नहीं है। अगर फिक्र हो जाए तो इंशाल्लाह जगह जगह कायम होगा। एक आलिम दीन ने मुझसे कहा कि मैं दीनी खिदमात भी कर रहा हूं और साथ में कुछ रियल इस्टेट का कारोबार भी कर रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इतनी आमदनी दी है कि मैं उसके 10% में अपने घर का खर्चा चलाता हूं, 10% वालिद साहब को दे देता हूं और 80% से देहातों में मकातिब चलाता हूं। तो आप देखिए कि करने वाले करके बता रहे हैं, मगर इक्का दुक्का है। सबको ऐसी फिक्र लाहिक हो जाना चाहिए, सबको ऐसी मेहनत करने का शौक हो जाना चाहिए, और हम करेंगे तो इंशाल्लाह हमारी कौम बचेगी। भाई इस वक्त में मसला कौम को बचाने का है, इस वक्त में मसला मिल्लत के तहफ्फुज का है, नई नस्ल को बचाने का है। हम नहीं रहेंगे दुनिया में 10 बरस के बाद तक किसका पता है कि रहने वाला है दुनिया में। हम जैसे बूढ़े तो गुजरने के लिए पावरिकाब हैं, लेकिन हमारे बच्चों का क्या होगा, हमारे नवासों का क्या होगा, हमारे पोतों का क्या होगा, हमारी छोटी छोटी बच्चियां जिनको देख के आंखें ठंडी कर रहे हैं, जिनके खेलों से आज हमारे बुढ़ापे का सहारा और तसल्ली बनाए हुए हैं, इन बच्चों का कल क्या होगा, ये बच्चे किस धर्म में होंगे, इन बच्चों का अकीदा क्या होगा, अल्लाह के बारे में इनकी सोच क्या होगी, नबी से इनकी मोहब्बत का हाल क्या होगा, कुरान की अजमत इनके दिल में रहेगी कि नहीं रहेगी। ये सोच के तो रातों की नींद उड़ जाना चाहिए और भूख खत्म हो जाना चाहिए मुसलमानों की, लेकिन आज हम इसके लिए मुतवज्जे नहीं है। इसलिए मेरे दोस्तों, इस मदरसे के क़ियाम के संगे बुनियाद के मुबारक मसरूद मौके पर मैं आप तमाम हाजरीन इजलास से जो मदरसे की मोहब्बत में आए हैं, उलमा के नाम पर आए हैं, तो आप बाशऊर लोग हैं, आप संजीदा लोग हैं, आप शहर के समझदार लोग हैं। इतना मजमा अगर ये तय करके उठे कि कम से कम एक मकतब तो मैं आज ही अपने मोहल्ले में अपनी गली में कायम कर दूंगा, तो इंशाअल्लाह ताला लाखों बच्चों की बेदीनी का मसला हल होगा और लाखों बच्चों के सर पर शिर्क का जो खतरा मंडला रहा है और तौहीद के ऊपर जो झुलसती आग, जो झुलसाने वाली आग बरसने वाली है, बरस रही है, उससे हम अपने बच्चों को बचाएंगे। ये जो बार बार हम कह रहे हैं हम इसी मुल्क में रहेंगे, इसी मुल्क में यहीं रहेंगे, यहीं पैदा हुए, यहीं मरेंगे, कहां जाना है, हमारे लिए कोई मफर भी नहीं है, कहां जाएंगे। यहूदी भटकते रहे, भटकते रहे, भटकते रहे और कोई उनको पनाह नहीं दिया था यूरोप का मुल्क, तो फिलिस्तीन के मुसलमानों के नरम दिलों ने उनको वेलकम किया, आ जाओ भाई रह जाओ, सब तरह से ठुकराए गए हो, सब तरफ से हार के आए हो, हमारी जमीन पर रह जाओ। तो इन मेहमानों ने मेजबानों का नातिका बंद कर दिया और 75 बरस से उनके मासूमों को, उनके बच्चों को, उनके औरतों को जीना मुश्किल कर दिया है। ऐसे जालिमों के तसल्लुत से उनको बचाने के लिए हमारे दिलों के अंदर कम से कम इतना तो होना चाहिए कि हम अल्लाह से दुआ करें, इतना तो होना चाहिए कि कोई आंसू हमारी आंख से टपक जाए, हम कहें कि या अल्लाह ऐसे गासिबों को, जालिमों को जो मेजबान की
सरजमीन पर घुसकर अपने मेजबान की जिंदगी तंग कर रहे हो, नाटका बंद कर रहे हो। दुनिया में कौन अक्लमंद होगा जिसके घर में कोई घुस जाए और वो उसको ढकल कर बाहर निकाल रहा हो तो उस ढकलने वाले ही को दहशतगर्द कहा जाए और उस घुसने वाले को कुछ ना कहा जाए। लेकिन आज यही हो रहा है। इसके बावजूद हम अल्लाह से पुरउम्मीद हैं कि अगर हम अल्लाह ताला के दीन के लिए नुसरत करते हैं, काम करते हैं, दुआएं मांगते हैं, मेहनतें करते हैं, कोशिशें करते हैं, अल्लाह हमारी मेहनतों को रायगा नहीं करेगा। अल्लाह ताला शुक्र करने वाला, कदर करने वाला है। अल्लाह ताला ने रास्ते में पड़ी हुई एक कांटों की टहनी हटा देने पर कदर करते हुए मगफिरत फरमा दी सही हदीस के मुताबिक। तो अगर हम इस मिल्लत की नौनिहालों के ईमान की हिफाजत के लिए कुछ कुर्बानी देंगे तो क्या अल्लाह हमें नहीं बख्शेगा? अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी बख्शिश फरे, दुनिया के नुकसान से बचाने पर बख्शिश हुई, प्यासे कुत्ते को पानी पिलाने पर बख्शिश हुई, तो हम अपनी नस्लों के ईमान के बचाने की जिद्दोजहद करेंगे, अल्लाह हमें माफ करेगा, बख्शिश करेगा, तरक्की देगा, जन्नत की नेमतों से सरफराज फरमाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों, अजीजों, बुजुर्गों, आपका ज्यादा वक्त मजीद नहीं लेना। आगे संगे बुनियाद है, नमाज है, खाना है और धूप तेज से तेज होती जा रही है। अल्लाह ताला अपने फजल करम से हम सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए और हमारी बेहिसी को एहसास से बदले, बेफिक्री को फिक्र से तब्दील करे और गफलत को अल्लाह रब्बुल इज्जत एहसास से बदल दे। यही दुआ है अपने लिए भी और सब मुसलमानों के लिए और सारे आलम के मुसलमानों के लिए। अल्लाह पाक अपने फजल करम से हम सबको सबात और इस्तेकामत नसीब फरमाए। जिन लोगों ने इस मदरसे के लिए कोशिश की है और आइंदा करेंगे, अल्लाह ताला उनके अमवाल को, आमाल को, औलाद को अपनी मोहब्बत के लिए कबूल फरमाए और अल्लाह ताला उसका अजर अजीम सबको नसीब फरमाए। यही चंद बातें हैं जो मुंतशिर तौर पर मेरे जहन में आई, मैंने आपको बतला दी। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ दीजिए। اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا به حتى نلقاك يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا به حتى نلقاك يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا وأهلنا به حتى نلقاك اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں لغزشوں کو درگزر فرما، ہم سب کو صراط مستقیم پر استقامت نصیب فرما، اہل السنت والجماعت کے عقائد پر ثبات نصیب فرما، اسی پر حیات اور اسی پر ممات نصیب فرما، ہر فرقے سے، ہر فتنے سے، ہر گمراہی کی دعوت سے ہماری، ہماری اولاد کی، ہمارے عورتوں کی، سب کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، کرم کا، رحم کا، عافیت کا، عفو کا، نصرت کا معاملہ فرما۔ اے مولا ملت اسلامیہ ہندیہ کو ہوش نصیب فرما، تمام خرافات سے، فضولیات سے، اسرافات سے اپنے آپ کو بچانے اور اپنی صلاحیتوں اور اپنے سرمایہ کو اپنی قوم کے تحفظ پر صرف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا کریم، ہمیں ہر قسم کی حماقت سے، جہالت سے اور حیثیت عرفی کے مظاہرے کرنے سے اور اپنی دولت کو بے تحاشا برباد کرنے کی حماقت سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، مسلم امہ کو جو آپ نے نور ایمان عطا فرمایا ہے، اس نور ایمان کا استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما اور ہمارے ہر کام میں اعتدال پیدا فرما، ہمارے معاش میں، نفقات میں اعتدال نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے کرم سے غیر ضروری مصارف کو بچا کر مکاتب کے قیام پر صرف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، مستورات کے لیے جگہ جگہ چھوٹے چھوٹے اجتماعات کرنے کی توفیق نصیب فرما اور مستورات کو ہر گلی میں جوڑ کر ان کا عقیدہ، ان کا دین، ان کا ایمان، ان کے اخلاق سے جس طرح ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم امت کی عورتوں کی فکر فرماتے تھے، ایسے ہی ہمیں بھی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا اے کریم، گلی گلی مکتب کے قائم ہونے اور مسلم امہ کے ہر بچے بچی کو مکتب پہنچانے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، ان کے عقیدوں کی سلامتی، ان کے اخلاق کی درستگی کو پر محنت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ماؤں کو
अपने घरों में अपनी औलाद की सही तालीम व तरबियत की तौफीक नसीब फरमा। सुन्नतों की रोशनी में, अहादीस की रोशनी में उलमा ने हमारे सामने जो हमारी जिम्मेदारियां बतलाई हैं, उन जिम्मेदारियों को खुद समझने और पूरा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, इसके लिए मिल्लत के तमाम अवाम को उलमा से जुड़े रहने की तौफीक अता फरमा। उलमा और अवाम के दरमियान की खलीज को ख़त्म फरमा। एक दूसरे से जुड़कर इफादा और इस्तेफादे के सिलसिले को पुख्ता और मजबूत कर लेने की तौफीक अता फरमा। मौलाए करीम करम का मामला फरमा। तमाम हालात पर काबू पाने के लिए जिन सिफात व अखलाक की ज़रूरत है, उनसे हमें मुत्तसिफ फरमा। ए मौलाए करीम, जो कुछ हमने कहा सुना है, इसमें अखलास की ताकत पैदा फरमा, कबूलियत की शान नसीब फरमा। ए मौला, इस जलसे को कबूल फरमा और इस जगह संगे बुनियाद को कबूल फरमा और यहाँ पर दारुल उलूम माद इब्ने जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के क़ियाम को सहाबे किराम की निस्बत से इस पूरे इलाके की हिदायत के वास्ते मीनारे नूर बना, मरकज़े हिदायत बना। ए मौला, फ़ज़ल का करम का मामला फरमा। जो जो हमारी हाजात और ज़रूरियात हैं पूरा फरमा। हाज़रीन के जुमला मकासिद हसना की तकमील फरमा। जुमला परेशानियों से नजात अता फरमा। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही सय्यदिना व हबीबिना मुहम्मद व अला आलिही وأهل بيته وصحبه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله